السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون، إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. سورة البقرة کی ابھی 159 اور 160 دو آیتیں تلاوت کی گئی ہیں. اللہ رب العالمین فرماتا ہے: ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدی، بے شک وہ جو لوگ ہماری اتاری ہوئی دلیلوں کو اور ہدایت کو چھپاتے ہیں، یعنی اللہ رب العالمین نے جو حق نازل فرمایا ہے، جو ہدایت نازل کی ہے، جو دین اور شریعت نازل کیا ہے، اس کو چھپاتے ہیں. من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب، جبکہ ہم نے اسے کتاب میں واضح کر دیا ہے کہ حق حق ہے اور اسے چھپانا گناہ ہے اور اس کی خطرناکی اور اس کا نقصان اور عذاب بھی واضح کر دیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی، حق واضح ہو جانے کے بعد بھی، علم کے باوجود بھی جو لوگ حق کو چھپاتے ہیں، ایسے لوگ بہت بڑے مجرم ہیں، بہت بڑے گناہ گار ہیں. اللہ نے فرمایا: اولئک یلعنہم اللہ، کہا یہ وہ لوگ ہیں جن کے اوپر اللہ کی لعنت برستی ہے، اللہ لعنت بھیجتا ہے. ویلعنہم اللاعنون، اور ان پر لعنت کرنے والے لعنت بھیجتے ہیں، یعنی سارے لوگ لعنت بھیجتے ہیں. یہاں اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے حق چھپانے کی خطرناکی اور سنگینی کا تذکرہ فرمایا کہ حق کا چھپانا بہت بڑا گناہ ہے. اہل کتاب، خاص طور سے یہودی، حق کو چھپاتے تھے. یہود کا یہ شیوا رہا ہے کہ وہ حق کو چھپاتے رہے. وہ اپنی کتاب میں پڑھتے تھے، جانتے تھے، سمجھتے تھے، نبی یہ محترم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول ہیں، اور ان کی پوری صفات وہ لوگ سمجھ چکے تھے، جان چکے تھے، دیکھ چکے تھے، اپنی کھلی نگاہوں سے دیکھ چکے تھے، لیکن وہ لوگ حق کو چھپاتے تھے. اور یہی یہودی، یہی اہل کتاب تھے جو زنا کی سزا رجم ہے، زنا کی جو سزا رجم بتلائی گئی ہے کہ زنا کرنے والے مرد، زنا کرنے والی عورت اگر زنا کرتے ہیں اور شادی شدہ ہے تو ان کو رجم کیا جائے گا، یہی سزا ہے ان کی، سخت سزا ہے. مگر یہود اس کو چھپاتے تھے، لیپا پوتی کرتے تھے، حق کو چھپاتے تھے. تو اللہ رب العالمین نے انہی کے بارے میں یہ ذکر فرمایا ہے کہ ان سے جو غلطی ہوئی یہ بہت بڑی غلطی تھی، اور ایسی غلطی کہ ایسے لوگوں پر اللہ کی اور تمام مخلوق کی لعنت برستی، سب لوگ لعنت بھیجتے. یہی غلطی اگر جیسے یہود کرتے تھے ویسے ہم کریں، یعنی حق کو چھپایا، حق کو چھپا کے رکھا، واضح نہیں کیا، اس کو چھپا دیا، وہی غلطی اگر ہم آج بھی کریں تو یہی ہماری بھی سزا ہے. ایسا نہیں کہ یہ صرف اہل کتاب کے لیے، اہل کتاب مجرم ہیں، یہی گنہ گار ہیں، یہی لعنت کے مستحق ہیں، یہی حق چھپاتے تھے، ہم چھپائے تو کوئی گناہ نہیں.
जो गलती अहले किताब करते थे और जिसकी वजह से वो मुजरिम ठहरे, अगर यही गलती हम और आप करें तो यही सज़ा हमारे लिए भी है कि अल्लाह की लानत बरसती, तमाम मखलूक की लानत बरसती। इमाम मुजाहिद रहमहुल्लाह लिखते हैं, जिस इमाम बगवी रहमहुल्लाह ने अपनी तफसीर में उनका यह कौल ज़िक्र किया है और इसी तरीके से अल्फाज की तब्दीली के साथ हाफिज़ इब्ने कसीर रहमहुल्लाह ने भी इस कौल को नोट किया है। क्या कहते हैं इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह कि यहाँ लानत भी, तमाम लोग लानत भेजते हैं, लानत भेजने वाले लानत भेजते हैं, कहते हैं यहाँ तक कि ये चौपाए और जानवर भी लानत भेजते हैं। किस पर? जो इंसानों में गुनाहगार है, जो इंसान है गुनाह करते हैं, अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, ऐसे गुनाहगारों पर जानवर भी लानत भेजते हैं। इसलिए जब कहा साली बढ़ जाती है और बारिश रुक जाती है तो कहते हैं कि ये तो बनी आदम के गुनाहों की नहुसत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन बेजुबान मखलूक की वजह से पानी पिला देता है, इंसानों को पानी से सैराब करता है, वरना बनी आदम की जो गलतियां और ख़ताएं और गुनाह है अल्लाह ताला बारिश को रोक ले। तो मकसद क्या है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे गुनहगार जो हक को छुपाते हैं, दीन हक को, दीन हक पर पर्दा डालते हैं, अल्लाह की लानत बरसती है और तमाम लानत भेजने वालों की लानत बरसती है। हफीज़ इब्ने कसीर रहमतुल्लाहि अलैह इस आयत की तफसीर में लिखते हैं, जैसे अल्लाह तबारक व तआला, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस बयान फरमाया है कि आलिम के लिए दुनिया जहाँ की सारी चीज़ मग़फ़िरत की दुआ करती है, क्योंकि वो हक़ को उजागर करता है, सुन्नत को फैलाता है, शरीयत को बताता है। आलिम के लिए पूरी कायनात दुआ करती है, मग़फ़िरत की दुआ करती है, फरिश्ते, ये चूटियाँ, ये मछलियाँ, ये चरिंदे, परिंदे, दरिंदे, जितनी भी मखलूक इस कायनात में पाई जाती है, सारी की सारी मखलूक अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस वली के लिए जो अल्लाह की शरीयत को फैलाते हैं, दीन बताते हैं, सुन्नत बताते हैं, उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करती है। और जो लोग हक पर पर्दा डालते हैं, हक को छुपाते हैं, उनके ऊपर तमाम लोगों की लानत बरसती है, सारे लोग उस पर लानत भेजते हैं। हक को छुपाना कितना बड़ा गुनाह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन सुइला अन इल्मिन फकतमहु उल्जिम यौमल क़ियामत बिलजाम मिन नार, जिससे किसी इल्म के बारे में पूछा गया, दीन के बारे में पूछा गया, अब वो जान रहा है कि हक ये है, सच्चाई ये है, लेकिन वो मुफ्ती, वो आलिम हक को छुपा दिया, हक को बताया नहीं, हक को छुपा दिया, उसे पूछा गया लेकिन हक बताया नहीं, उसे सवाल किया गया, दीन पूछा गया, उसने छुपा लिया, बताया नहीं, कहा क़यामत के दिन जहन्नम की आग की लगाम पहना दी जाएगी। ये ज़ुबान खामोश थी, हक नहीं बोल रही थी, क़यामत के दिन इसी ज़ुबान पर जहन्नम की आग की लगाम पहना दी जाएगी। इन नमल जैसा उमिन जिन सिलामत, जैसी करनी वैसी भरनी, वैसा अंजाम। ये ज़ुबान खामोश थी, क़यामत के दिन भी खामोश रहेगी, जहन्नम की आग की लगाम पहना दी जाएगी। तो हक का छुपाना बहुत बड़ा जुर्म है। इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह ने क़तादा और रबी बिन अनस रहमहुल्लाह का ये कौल नकल किया है इस आयत की इस कलमे की तफसीर में, وَيَلْعَنْهُمُ اللَّاعِنُونَ يعني تَلْعَنْهُمْ مَلَائِكَةُ اللَّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ, यानी उस पर लानत भेजने वाले लानत भेजते हैं, क्या मुराद है? कहा अल्लाह के फरिश्ते और मोमिन अहले ईमान लानत भेजते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये गलती यहूदी करते थे, हक को छुपाते थे, और आज भी हक को छुपाने वाले अपने ही कलमा पढ़ने वाले भाई, नबी से महब्बत का दावा करने वाले, नबी से महब्बत और अकीदत का दम भरने वाले, ये भी हक को छुपाते, जानते हैं कि ये तौहीद है, ये शिर्क है, ये बिदअत है, ये खुराफात है,
लेकिन उसके बावजूद भी अपने पेट के लिए और अपनी अपनी दुनिया चमकाने के लिए, अपनी दुकान बनाने के लिए मुर्दों की हड्डी की तिजारत कर रहे हैं, क्या शिर्क फैला रहे हैं, बिदात पर अमल कर रहे हैं, खाने पीने के लिए लोगों को उल्लू बना रहे हैं, दीन हक की तबलीग की बजाय वो हक पर पर्दा डाल रहे हैं। बहुत सारे पेट परस्त उलमा हैं, बहुत सारे लोग हैं जो दीन हक पर पर्दा डालते, तौहीद नहीं सिखाते, सुन्नत नहीं बताते, बल्कि बिदात फैलाते हैं। तो कुछ लोग उलमाए हक हैं और कुछ लोग उलमाए सू हैं, और ऐसे लोग बहुत सारे लोग हैं जो अपनी दुकान और कारोबार के लिए, अपने पेट के लिए, अपनी दुनिया के लिए लोगों के दीन और ईमान और अकीदे पर डाका डाल रहे हैं और बर्बाद कर रहे हैं और गुमराह कर रहे हैं। ये आयत उनके लिए इबरत और नसीहत है कि हक का छुपाना बहुत बड़ा गुनाह है। अहले किताब ने हक को छुपाया तो कितने बड़े मुजरिम ठहरे, और वही गलती अगर हम और आप भी करें तो मुजरिम हम भी होंगे। हक का छुपाना बहुत बड़ा गुनाह है, और जितनी भी समाज में बिदअत और खुराफात पनपती है उसकी सबसे पहली वजह यही कि हक पर पर्दा डालना है। लोग हक को बयान नहीं करेंगे, लोग गुमराह होंगे। हक नहीं बयान किया जाएगा, लोग दीन नहीं समझेंगे। तौहीद और सुन्नत को खुलकर नहीं बयान किया जाएगा, मुनकर पर नकीर नहीं की जाएगी, तो ये फिर लोग आज़ाद होंगे और लोग इसको दीन समझेंगे। तो हक पर पर्दा डालने की वजह से बिदअतें और खुराफात फैलती हैं, और हक को छुपाने से लोग हक समझते हैं। लिहाजा जिम्मेदारी हमारी है कि हम लोगों के सामने हक बात को वाज़ह करें, दीन और शरीयत सिखाएं, प्यारे नबी की सुन्नत बताएं, हक पर पर्दा ना डालें। जहां लोग खामोशी इख्तियार करेंगे और मुनकर की नकीर नहीं करेंगे, भलाई का हुक्म नहीं देंगे, जिसके नतीजे में बिदातें पनपेगी और लोग गुमराह होंगे और बर्बाद होंगे। तो हक का छुपाना बहुत बड़ा जुर्म है। इसी तरह हक की तबलीग करना, हक का प्रचार करना, हक को फैलाना, ये बहुत बड़ा अजर व सवाब और बहुत बड़े अजर व सवाब का बाइस है। और अल्लाह रब्बुल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बयान फरमाया है कि उस आलिम के लिए, उस खैर सिखाने वाले के लिए पूरी मखलूक दुआ करती है, पूरी मखलूक दुआ करती है, मगफरत की दुआ करती है। लेकिन जो लोग हक छुपाते हैं, सारे लोग उसके ऊपर बददुआ भेजते हैं, लानत भेजते हैं। लानत ये क्या है? लानत ये रहमत की ज़िद है, बददुआ है कि ऐसा आदमी अल्लाह की रहमत से दूर हो जाए, अल्लाह की जन्नत से दूर हो जाए, तबाह हो जाए, बर्बाद हो जाए। आखि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इल्लल लदीन ताबू व असलहू व बय्यनू फौलाइका अतूबु अलैहिम व अना तव्वाबुर रहीम। मगर वो लोग जो तौबा कर ले, दूसरी आयत है, मगर वो लोग जो तौबा कर ले। सारे लोगों पर लानत बरसती है, जो हक छुपाते हैं लानत बरसती है, मगर वो लोग जो सुधर गए, तौबा कर लिए, व असलहू और अपनी इसलाह कर लिए, व बय्यनू और बयान किए, मतलब जो हक छुपाते थे अब उसको वाज़े कर रहे हैं, हक फैला रहे, बयान कर रहे हैं कि हमसे ये गलती हो रही थी, हक ये है, हम छुपा रहे थे, बयान किया। फौलाए का अतु वाले, अल्लाह ताला कहता है तो मैं उसकी तौबा को कबूल कर लूँगा। फौलाए का अतुब अलैहिम, तो ये वो लोग हैं जिनकी तौबा को मैं कबूल कर लेता हूँ, यानी जिनसे ये गलती हुई कि वो हक को छुपाते थे और खुल करके गुनाह करते थे, हक पर पर्दा डालते थे, अगर ये लोग भी तौबा कर लें, माफ़ी मांग लें, अपनी इसलाह कर लें और लोगों के सामने अपनी गलती का एतराफ़ कर लें और हक को वाज़े करने वाले बन जाएँ, तो अल्लाह ताला बहुत मेहरबान है, वो बंदों की तौबा कबूल करने वाला है। क्यों? वो आना तौबा रहीम, अल्लाह ताला कहता है मैं बहुत तौबा कबूल करने वाला हूँ और मैं रहम करने वाला हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन की दो सिफत, तौबा और रहीम, कि अल्लाह ताला बंदों के गुनाहों के गुनाह हो गए इंसान होने के नाते, लेकिन जब बंदा नदामत का दो आंसू बहा ले और अल्लाह से माफ़ी मांग ले तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी सारी गुनाह, सारी खताओं को, सारे गुनाहों को माफ़ कर देता है। ये अल्लाह ताला तौबा है और रहीम भी है, अल्लाह बहुत मेहरबान है, यानी बंदों के गुनाहों की सज़ा नहीं भेजता है, और अगर बंदा माफ़ी मांग ले तो अल्लाह ताला उसकी बुराई को नेकी में तब्दील कर देता है, उसके गुनाहों को नेकी में बदल देता है और उसका मकाम आखिरत में बढ़ा देता है। तो तौबा करने वाले, माफ़ी मांगने वाले अल्लाह को बहुत पसंद है। कुल बनी आदम खत्ता व खैरुल खत्ताइन अत्तवाबून, हर बनी आदम गुनाहगार है लेकिन जो तौबा करने वाले वो अल्लाह के प्यारे बंदे।
तो तौबा इस्तिग़फ़ार अल्लाह से माफ़ी मांगना तौबा करना ये अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। इन अल्लाह युहिब्बुत तौबीन व युहिब्बुल मुततहिरीन, अल्लाह ताला तौबा करने वालों को तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है और जो पाकिजगी सफाई सुथराई अख्तियार करते हैं ऐसे लोगों से भी अल्लाह ताला मोहब्बत करता है। तो जो लोग तौबा कर लिए, माफ़ी मांग लिए, इस्लाह कर लिए और हक़ को फैलाने वाले बन गए और जो उनसे गलती सरद हुई उसको लोगों के सामने खुल करके बयान किया, तो ऐसे लोगों को अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है और अल्लाह ताला की रहमत इनके ऊपर नाजिल होने वाली है। ये लोग ऐसे लोग लानत से मुस्तस्ना है। क्यों मुस्तस्ना है? इसलिए कि लोगों ने हक़ को कबूल कर लिया, हक़ को फैलाया, हक़ की तबलीग की, अपनी गलती को मान लिया। तो जो लोग तौबा कर लेते हैं तो अल्लाह ताला की रहमत में दाखिल हो जाते हैं और जो लोग तौबा नहीं करते हैं, जो गुनाह करते हैं और हक़ को छुपाते हैं, ऐसे लोग रहमत के नहीं बल्कि मुसीबत और अज़ाब के मुस्तहिक हैं और अल्लाह की लानत की मुस्तहिक है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। अकुल क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु अल गफूरुर रहीम व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व सल्लम तस्लीमन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।